नमस्कार दोस्तों, मैं दिलीप कुमार। दोस्तों, आज 18 जून को ट्विटर पर जो छात्र छात्राओं द्वारा एक महा आंदोलन किया गया, जिसमें पहला डिमांड था कि बीएसएससी इंटर स्तरीय 2014 की जो बहाली है उसको जल्द से जल्द पूरा किया जाए, और इसके अलावा डिमांड था कि बीएसएससी से संबंधित बीएसएससी सीजीएल 3 एवं द्वितीय इंटर स्तरीय वैकेंसी जल्द से जल्द निकाली जाए। तो प्रथम इंटर स्तरीय बहाली जो 2014 की है, यानी कि 7 साल पूरा हो चुका है, तो उससे संबंधित आज एक नोटिस बीएसएससी ने जारी किया है। और ये हम लोगों के आज के आंदोलन का असर हुआ है कि बीएसएससी ने टाइपिंग से संबंधित एक नोटिस आज जारी किया है, जिसे मैं आपको बता दूं। और ये हम लोग के आंदोलन का एक बहुत बड़ा असर हुआ है, और ये आंदोलन की बहुत बड़ी जीत है कि बीएसएससी को नोटिस जारी करना पड़ा है। और उसमें टाइपिंग से संबंधित है, हिंदी टंकन में मंगल फॉन्ट के रेमिंगटन गेल कीबोर्ड लेआउट का प्रयोग किया जाएगा। और हिंदी टंकन में जो है वो 30 शब्द प्रति मिनट की गति से 300 शब्दों को 10 मिनट में टंकित करना अनिवार्य है। और अंग्रेजी टंकन में टाइम्स न्यू रोमन फॉन्ट के क्वेटली कीबोर्ड लेआउट का प्रयोग किया जाएगा। और अंग्रेजी टंकन में 35 शब्द प्रति मिनट की गति से 10 मिनट में कुल 350 शब्दों को टंकित करना अनिवार्य है। तो ये आज का ये नोटिस है, जो कि हम लोग के आंदोलन की बहुत बड़ी जीत है। और इसके लिए बिहार के तमाम छात्र छात्राओं, शिक्षकगणों और कोचिंग संचालकों जिन्होंने इस आंदोलन में साथ दिया, उन सभी को हम धन्यवाद देते हैं और आभार प्रकट करते हैं। इसके अलावा इसी में एक नोटिस है कि आशु लेखन जांच परीक्षा में हिंदी श्रुति लेखन हेतु 80 शब्द प्रति मिनट की गति से कुल 320 शब्दों को 4 मिनट की अवधि में आयोग द्वारा उपलब्ध कराए गए नोटबुक में संकेत लिपि में लिखना आवश्यक होगा। तो इससे संबंधित आप नोटिस खुद देख सकते हैं, बीएसएससी की वेबसाइट पर डाल दिया गया है। तो ये हम लोग के आंदोलन की एक बहुत बड़ी जीत है। और जो लोग कहते हैं कि आंदोलन से कुछ नहीं होता है, उनको आज ये देखना चाहिए कि आज ट्विटर पे आंदोलन से बीएसएससी को एक नोटिस जारी करना पड़ा है। और हम उम्मीद करते हैं कि जो नई वैकेंसी है उससे संबंधित भी जल्द ही बीएसएससी कोई ना कोई नोटिफिकेशन जारी करे, ऐसी हम उम्मीद करते हैं। और आज के आंदोलन में शामिल सभी छात्र छात्राओं, शिक्षकगणों, बुद्धिजीवियों को हम धन्यवाद देते हैं, उनके प्रति आभार प्रकट करते हैं। धन्यवाद। जय हिंद।